क्यूरियस पीपल, आज है हमारा डे 7 और अभी हम तैयार हो गए हैं सुबह सुबह। इसके बाद अभी हम नाश्ते पे जाएंगे और उसके बाद है दो चीज़ें आज, सिटी सेंटर की शॉपिंग, सिटी सेंटर शॉपिंग में और बोट टूर। तो आज के दिन हम ये कैप्चर करेंगे पूरा दिन और देखते हैं कि बोट टूर हमारा कैसे जाता है। नो डाउट बाहर मुल्क में लग्जरी बोट टूर होता है, तो लेट्स सी यहाँ पे किस तरह का हमें मिलता है और सिटी सेंटर में क्या क्या चीज़ें हैं और किस दाम में अवेलेबल है। तो मिलते हैं डे 7 के साथ। Cereal, bread, half-boiled egg, and rolls, meatas, sausages, egg, half-fry egg, cereal with a lot of other stuff, biscuit and chai। और अब शुरू करते हैं नाश्ता में। चलो बिस्मिल्लाह। हमने कर लिया, अब चलते हैं नीचे, लिफ्ट का इंतज़ार। चलो मेरे यार। Hello. You are here. Yes. So we are 18. We are 18 years. ओए होए। अस्सलाम वालेकुम। यार साड़ी तो भेज दी मैंने। है। चलो मैं देखता हूँ दोबारा। हाँ? आपकी होगी, मैं देखता हूँ मेरे पास। हाँ। नहीं वो भी भेजी है यार। वही तो अच्छी, वो तो अच्छी आई है, वो तो अच्छी आई है। सोनी भेजी हमारी, सोने वाली वो भी नहीं भेजी। आपको मैं करता हूँ। अच्छा व्हाट्सएप चल नहीं रहा आपने नहीं चल। No shopping, no stopping for the photos because we wasted too much time and the boat is only waiting for us. So we will walk for around 6 to 10 minutes now, but straight to the boat. Let's Okay. go. Blood creeping up from the heathens got will. ये स्ट्रीट तो बड़ी खूबसूरत है यहाँ की। ओके, ग्रुप वीडियो टाइम। Imran, you are still slow. But not okay. Go backwards, please. ये मेरी बेगम का है ये भी। Okay, अच्छा। group photo come. You are also a group member. Yes. Okay, get together. डिस्काउंट सेल। देखो यार, मार्केट सस्ती नहीं लग रही तुम्हें? ओके। हाँ, सीधा देखो मेरे भाई। क्या गॉसिप हो रही है भाई? गर्ल्स टॉक। ओके, मैं वीडियो में नहीं डालूंगा वरना मसले हो जाएंगे। ठरकी आगे लड़का ठरकी हो गया। What a compliment. अच्छा, पसंद ऐसे हुई थी आप लोगों की? ओके। हमारी लव स्टोरी। नईम भाई फुल आ गए वीडियो में भाई। माशाल्लाह अली भाई, क्या हाल है? ठीक है। गुड सर, मजा आ रहा है। ये भी अली भाई है, ये भी अली है। मेरे बड़े शहजादे का नाम भी अली है। ओके। वाओ, व्हाट आर यू? टोटली अरेंज वाले लोग हैं, शिद्दत से अरेंज है हम लोग। ठीक है, टर्न राइट एंड वेट। देखो फिर आ गए। दे कांट। रेट मालूम करो, सस्ते हैं क्या? अस्सलाम वालेकुम। कहाँ गई? हर वक्त गायब हो जाती हो। ये कौन सी बोट में लेके जा रही है, इतनी दूर है? हाँ, किसी में नहीं बैठाया। गलती हो गई, जैकेट लेके, बहुत गर्मी है भाई। बेहतरीन आया दोस्त। तो सही हवा आई। हाँ, आपकी बेगम भी खो गई। गुड। हम खोते मिलते रहते। ये कौन है? सुलेमान शाह। ये भी कुछ है। हाँ, कहाँ है? चला जाओ, मैं इधर हूँ। हाँ, वाह, कितना साफ पानी है। किनारे पे भी साफ पानी है, क्या बात है। I ain't gonna give up. KFC? दोपहर में KFC बोलना है इसको? नहीं, हम
चलो देखते हैं। आहा आहा। ये टाइटैनिक पोज आ गया शुरू से ही। टाइटैनिक पोज 2 बंदों का होता है। ओके, इन फ्यूचर यू विल हैव इट। हेलो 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 हेलो। यस मलिक साहब। ओह ओह। हाँ जी, ये ना ये बिजी पर्सन, इसे मतलब व्लॉग में हम नहीं है, दूसरे लोग बहुत सारे ज़्यादा है। हाँ, ऐसा ग्रुप व्लॉग बन रहा है। एक काम करो, अब बंद करो उसको। क्यों बंद करूँ इसको? नहीं कर रहा जा। क्या हुआ, क्यों कैंसिल? People, the boat tour takes around 1 hour. ओके। And 1 hour later, we will be in the port again. पकड़ पकड़ के आना, बहुत गिरी है Be careful. ये बगैर झूम गए भाई। We are going to be in the port. Can give you one by one 50 liras ओके। directly here, so you can do anything you want. You can सिंगर बर्गर इज 100 लीरा। वो कह रहे अपनी जेब से थोड़ी थोड़ी डालो और खा लो। 100 लीरा 50 में KFC का बर्गर भी नहीं आएगा। ओके डन, 75 डन। 74 इज डन। 70 71 72 डन। फोटोग्राफी सेशन एवरीवेयर। और किनारे की तरफ हम बढ़ते हुए, और ये ग्रुप बस बोट बोट बोट। चलो भाई, आ जाओ मेरे भाई। गया मेरा भाई। बच गया बच गया बच गया बच गया। जाते जाते रह गया भाई, वरना पूरा टूर चला जाता। मेरा आखिरी का डोर खराब हो Walk through some shops, some cafes, and we will be walking inside the Kale Ichi area, which was once a Roman castle. Who did this? Anyone missing this? इमरान No ice cream. कल सुबह 6:30 बजे उठना है। बी रेडी। 6:30 बजे उठना नहीं, 5 बजे उठना है। बूट्स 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 खुल गए, बांध लो लेसिस। हैवी हैवी, थैंक यू। मैं जा रहा हूँ, पक्का जा रहा हूँ। ओके। सीशेल्स। नॉर्मल खाना नहीं खाया जा रहा है। सही बात है। बहुत प्यार कर रहा है पाकिस्तान। ये है मनोड़ा, इनका लोकल मनोड़ा। ओके। ओल्ड टाउन बाजार, क्लॉक टावर, ओल्ड सिटी। 5 यूरो शॉप। ओके। हाँ, लैंड ऑफ लेजेंड्स आ सकते हैं भाई। कितना है कितना है कितना है? म्यूजियम पार्क है। चलो हाँ, राइड है पूरी, रोलर कोस्टर सब कुछ है। रोलर कोस्टर आई एम ऑब्सेस्ड विद रोलर कोस्टर, मुझे बहुत पसंद है, मुझे बहुत पसंद है। मतलब एक जंप मारेंगे, एक राइड लेंगे, वापस आ जाएंगे। 200-250 ले रहा गया आपके, काफी दूर भी है। ओह ओके, फिर तो दूर है। वैसे बाजार सस्ता लग रहा है मुझे, है ना है ना है ना। अंकल ने कहा, जिससे मैं बात करी थी ना कि आई वांट टू बाय समथिंग फॉर माय सिस्टर, शादी होने वाली है, ऑल दैट दिस इज द होलसेल मार्केट। ओके, यू कैन बाय द थिंग्स ओके। Your group, I make 25%. Wallah, Pakistan brother. थैंक यू सो मच। Okay, time to go. We are coming back, just roaming around. Inshallah, bro. I am here. If you come, you welcome, bro. Thank you so much. Thank you. Don't forget 25% for me. Thank you. वालेकुम सलाम।
अरे थैंक यू। योर पाकिस्तान श्योर। हम लोग जस्ट टूर पे, लेट बी बैक राउंड करके आते हैं। थैंक यू। Sorry. What is the restaurant name? Sorry? Folta रेस्टोरेंट। Folta. ओके, एंड दिस इज अ होटल एज वेल। ऑलराइट। ये अगर आपने कुछ शॉपिंग करनी है, जैकेट लेनी है, शर्ट लेनी है, टी शर्ट, शर्ट्स, आपको सब कुछ मिलेगा। ओके ब्रो। We आपको find कुछ some खाना खाना है, Pakistani. पाकिस्तानी ट्रांजिशन भी आपको मिलेगा, इंटरनेशनल ट्रांजिशन भी मिलेगा। ओके, यस, So we have one Pakistani. we want to eat some Pakistani food, so we're gonna join you. Pakistan right या now. Alright. वेलकम सर। Thank you, thank you, thank you, thank you. फॉरवर्ड टू सी यू। या Yes. अब सवाल है, ये लड़की कहाँ से गई है? ग्रुप से खोना हमारी आदत है ना? हिना थक गई है, हिना थक गई है। चलो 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 चलो, पहाड़ है ना। हाँ चलो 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 चलो। ये उमर कहाँ है भाई? ओह, बैठो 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 बैठो। खाते हैं खाते हैं, देखते हैं। आ जाओ, जोर हो गई। यहाँ से बैठे, होटल भी नियर ही है, कोई टेंशन नहीं है, पहुँच जाएंगे। सब थक हार के पहुँच गए। हाँ, वो बोल दो खाना दे दो वरना सब पूछ Emperor Octavius, the Roman Emperor Octavius took this place, and in time this place was called, called as Adalia. In the name of him, Octavius, so Atalia, Adalia. Today we call this place as Antalya. उससे कर रही इधर तो आ। अच्छा, ब्लॉग में तो आ जाओ। मतलब पूरे ट्रिप में तुम ब्लॉग में ढंग से नहीं आई हो, है ना? गुस्साई करे जा रही हो। मसला क्या है? नींद हो रही है, भूख लगी है। We have this kind of houses. This type of houses are Turkish style. इसको हम बस रोड लेके जाएंगे। पेपर थोड़ी देर हाँ, किलो की गलियाँ, ओल्ड सिटी। और ये आ गया गेट, इस पर होनी चाहिए तस्वीर। Group, this is the most famous gate of Antalya, called as Hadrian's Gate. Yeah, Hadrian is the name of the Roman emperor who took this place. फाइनल हो गया क्या? क्या राइट राइट राइट, ग्रुप फोटो। वो लेके भी जा रही है, बस फाइनल। नहीं, फाइनल छोड़ दिया हम लोगों को, खुले में छोड़ दिया इसने। 1 किलोमीटर है। चलो भाई, वेडिंग शूट बहुत देख लिया। चल लेंगे। हाँ, बर्गर किंग है क्या? ढूंढते हुए चल रहे हैं बर्गर किंग को, क्यों मिल जाए। सिटी टूर वैसे ही होगा। क्या सर? मैं ये कह रहा हूँ कि इनकी ट्राम वगैरह चल रही है, उसमें बैठ के सिटी टूर वगैरह कर लेंगे। ओके, हाँ डन है। काम का भी एक्सपीरियंस ले लेते हैं। और क्या, डन है, वो ज़्यादा बेहतर है ना। बेहतर है, सही बात है। इंशाल्लाह ताला अगर खाने से फारिग होंगे तो चलते फिर चलते हैं, डन है। मैकडोनल्ड आ गया मेरे दोस्त, आगे बर्गर किंग है, बेहतरीन। सो और तो क्या डिसाइड किया, बर्गर किंग या मैकडोनल्ड? बर्गर किंग और मैकडोनल्ड? बर्गर किंग। चलो चलो आ जाओ। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, बर्गर किंग में देख के रोड क्रॉस करना है लेफ्ट पे पहले। आओ देखते हैं बर्गर किंग में क्या मिल रहा है। कोई अच्छी वाली डील पकड़ लो। बड़े बेहतरीन डीलें हैं भाई। 45 वाली 2 पकड़ लो भाई। सिंगल में भी बहुत पेट भर जाएगा तुम्हारा, बता रहा हूँ मैं। नहीं, मुझे खाना है। ये मेरे खाना। अच्छा, मुझे मेरे लिए सिंगल ले लो, अपने लिए डबल ले लो। बहुत भूख लगी है, इंतज़ार नहीं हो रहा भाई। हज़रात, हम बहुत सारा लूट के आ गए। ये है आज का हमारा मेन्यू फॉर द लंच। और ये ग्रुप लंच करते हुए, फ्राइज की क्वांटिटी चेक करो, लड़की लूट के आई है। चलो भाई, अब खाते हैं लंच और ख़त्म करते हैं। ये है सिटी सेंटर का एक ब्यूटीफुल व्यू, मैकडोनल्ड के बाहर।
खूबसूरत दरख्त रोड के बीच में। चेक करें ऑरेंजेस, रास्ते में दरख्त थे और ऑरेंजेस उग रहे हैं। बागान लगाने की ज़रूरत नहीं है आपको, सिर्फ रास्ते में भी इस तरह के ट्रीज आप लगा सकते हैं। पाकिस्तान में हमें लगाना चाहिए ताकि सबको फ्री फूड तो मिले। मियाँ के पैसे, मियाँ उन लोगों को कुछ ना पसंद है। हाँ अमीन चलो, जिसके मियाँ यूके में पाउंड में कमाते हैं उसको कोई मसला नहीं है, रुपीस वालों को बहुत मसला है। हाँ ना, वैल्यू गिरती जा रही है भाई। जी हमें इसका सफ़र करना है, लेकिन ये नहीं पता कि कितने क्या है। यहाँ पे टिकट्स है? हाँ टिकट्स है। ये तो लॉटरी टिकट्स लग रहे हैं मुझे। हाँ ना, वो तेरी, ये थोड़ी है इसका टिकट। नहीं ये तो लॉटरी टिकट है मेरे भाई। आ जाओ बाहर, बहुत शॉपिंग हो गई। नहीं भाई शुरू हो गए। 25 का एक हुआ, इसका मतलब यानी 25 और 25 में भी ये बुरा नहीं है मेरे हिसाब से। फाइनल हो गया भाई। Yes, we are asking for interim. इंद्रिम I know just हो रहा है ना, little bit words. That's it. So we are asking for interim. तुमने क्या बाई किया? अब तुम यहाँ के लोकल ब्रांड भी बाई करोगी, ऐसा होगा? ओके You have promised me. ओके। ये अंकल आंटी हैं, ये आंटी गाना गा रही हैं और अंकल तस्वीर खींच रहे हैं। वेरी नाइस। और ऐसे करते करते पैसे खत्म कर दिए तुमने। हाँ हाँ, कार हम पहुँच गए, कौन सा कार्ड? लग गए, टोकन भी हैं। ओके हाउ मच? एक मिनट, 3.9। अरे कार्ड 15 का है चंदा। 3 समझ में आई बात? हम इसको पैसे दे देते हैं। ये हमारे लिए टिकट ले दे भाई। Can you buy a ticket for us? Okay. Can we give you 1 2 money? 3 4 5। little time, I'ma live